नमस्कार दोस्तों, RUVNL की जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम और कमर्शियल असिस्टेंट एग्ज़ाम जिसे हुए लगभग 1.5 महीना हो चुका है। जिस एग्ज़ाम को आप बिजली बोर्ड की LDC एग्ज़ाम भी कहते हैं। आज उसकी टाइपिंग व रिज़ल्ट के बारे में चर्चा करते हैं। तो पहले आपसे विनती है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। वीडियो में पहले बात करेंगे एग्ज़ाम की। एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाया गया था नवंबर में 8 से लेकर 14 नवंबर के बीच में। ये एग्ज़ाम हो चुकी है और आज दिसंबर लास्ट चल रहा है। तो इसके रिज़ल्ट के बारे में यही बात कर रहे हैं कि जनवरी के प्रथम वीक तक इसका रिज़ल्ट आ जाएगा। और 927 पदों पर होने वाली यह भर्ती में 1.5 लाख विद्यार्थी पंजीकृत थे, जिसमें 60% अटेंडेंस रही है। और पिछली बार 1.20 लाख ने फॉर्म अप्लाई किया था और वैकेंसी 2100 के लगभग थी। इस बार कंपटीशन डबल है। तो आइए देखते हैं कि टाइपिंग कैसे स्टार्ट होगी इसकी। ये लिंक है 2018 वाली जो जूनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम हुई थी बिजली बोर्ड वाली, उसका 2021 वाली का लिंक आएगा रिज़ल्ट के बाद में। जैसे ही रिज़ल्ट डिक्लेयर करेंगे उसके साथ ही आपकी टाइपिंग की डेट भी आ जाएगी और आपको लिंक भी दे दिया जाएगा मॉक टेस्ट के लिए। ये लिंक पुराने वाली 2100 पदों के लिए LDC वाली भर्ती 2018 वाले का लिंक है। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस पर क्लिक करेंगे और नेट ऑन करके रखेंगे तो सीधे ही इस लिंक पे पहुंचेंगे। पहुंचने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ लिखा हुआ है क्लिक हियर टू स्टार्ट ऑनलाइन मॉक एग्जाम फॉर जूनियर असिस्टेंट। ये ब्लू कलर वाले जूनियर असिस्टेंट पे क्लिक करो। क्लिक करते ही ये खुल जाएगा आपके पास ऑनलाइन असिस्टमेंट। इसमें ऊपरी ऊपरी ये देखो चाबी के नीचे लिखा हुआ राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड। इस बार भी आपके एग्ज़ाम ये निगम ही करवा रहा है। इसमें राइट साइड में आपकी फ़ोटो आ जाएगी, लेफ्ट साइड में आपके रोल नंबर आ जाएंगे। यहाँ रोल नंबर बाय डिफ़ॉल्ट आते हैं। पासवर्ड में जाके आप क्लिक करोगे 1 2 3 कुछ भी आप पासवर्ड डाल सकते हो। और ये नीचे जो कीबोर्ड है ये हिंदी का कीबोर्ड है। इंग्लिश का एग्ज़ाम होगा तो आपका इंग्लिश का कीबोर्ड आ जाएगा नीचे। तो आप ये पासवर्ड डालने के लिए अपने फ़ोन का कीबोर्ड यूज़ करेंगे। फिर आप स्टार्ट एग्ज़ाम कर देंगे। स्टार्ट एग्ज़ाम करते ही आपके सामने नया डेस्कटॉप ओपन होगा। इसमें वही ऊपर लिखा हुआ है, लेफ़्ट साइड में कैंडिडेट्स की डिटेल लिखी हुई है, उसके नीचे आपकी फ़ोटो आ जाएगी। उसके नीचे ये आएगा कि आपको क्या क्या करनी है। जैसे कि हिंदी टाइपिंग स्पीड में आपको 600 सेकेंड मिलेंगे, मतलब 10 मिनट में हिंदी की टाइपिंग होगी, 10 मिनट में इंग्लिश की टाइपिंग, 10 मिनट में हिंदी एक्सेल पे आपकी एफिशिएंसी टेस्ट होगा और 10 मिनट का इंग्लिश एक्सेल पे एफिशिएंसी टेस्ट होगा। ये एफिशिएंसी टेस्ट बहुत इजी होता है। 50-50 नंबरों की ये होती है और 50-50 की टाइपिंग 200 नंबर का हो जाएगा। सॉरी, 200 नंबर का नहीं होगा। 25 की टाइपिंग होगी, 25 की एफिशिएंसी हिंदी की, 25 की टाइपिंग, 25 की एफिशिएंसी इंग्लिश की, 100 नंबर का होगा। यही 100 नंबर का LDC हाईकोर्ट वाली में होता है। यही 100 नंबर का LDC RSSM वाली में होता है जो 2018 को हुई थी। यहाँ पर ऊपर 29 लाइनें आएंगी। हर लाइन में कुछ वर्ड होंगे, जैसे 10 से 11 या 8 से 10 होंगे। किसी लाइन में कम या किसी में ज़्यादा हो सकते हैं। ऊपर वाली लाइन में आपके आगे से गिवन होगा और नीचे वाली लाइन में आपको टाइप करना होगा। टाइप के लिए आप कीबोर्ड से टाइप कर सकते हो, फ़ोन वाले से भी ट्राई करके देख सकते हो। जैसे 1 2 3 कुछ भी टाइप कर दिया आपने। उसके बाद में ये देखो राइट साइड में ये एरो की हैं। यहाँ से नीचे करोगे तो नीचे वाली लाइन आ जाएगी। ऐसे ऐसे 29 लाइनों में आपको करना है। पूरी लाइन होते ही आपको नीचे वाले एरो पे क्लिक कर देना है, जिससे नीचे चले जाएगा। और एक इंटरेस्टिंग बात, आपको सरकार मौका देती है 3 बार आप इसे रोक सकते हैं। ये आई नीड हेल्प राइट साइड में ऊपर ही ऊपर देखो कोने में आई नीड हेल्प, इस पर क्लिक करोगे तो 1 मिनट के लिए स्क्रीन रुक जाएगी, टाइपिंग रुक जाएगी। अगर ये सरकार आपको इसलिए देती है कि आपके कुछ टाइपिंग में मिस्टेक हो रही है या आप कुछ की लगा रहे हो, वो की दबा रहे हो, वो लग नहीं रही है, या बटन ख़राब हो गए हैं कीबोर्ड के, या कीबोर्ड ने इनपुट लेना बंद कर दिया है, तब आप इन्वेस्टिगेटर से कनेक्ट कर सकते हो, उसे बुला सकते हो और उससे बात कर सकते हो कि इसे सही किया जाए। उसके लिए आपको 3 बार इस आई नीड हेल्प पे क्लिक करके 1-1 मिनट के लिए 3 मिनट तक रोक सकते हो आप इसे।
आप इसे खुद अपनी मर्जी से भी रोक सकते हो, जैसे आपके अंगुलियों में दर्द होने लग जाए, कुछ भी होने लग जाए तो आप इसे रोक सकते हो। ज़रूरी नहीं कि इन्वेस्टिगेटर को बुलाएं ही आप। तो कुछ बच्चे करते हैं, कुछ इसलिए इसका यूज़ नहीं करते कि उसका फ़्लो ख़राब हो जाता है। आपके फ़्लो की बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि 10 मिनट की तो पूरी टाइपिंग है, आप 3 बार रोक लोगे इसको और फिर आपका फ़्लो ख़राब हो जाएगा और आपकी स्पीड नहीं आएगी। तो ये है टाइपिंग वाला पूरा। लास्ट में टाइपिंग होते ही सबमिट पर आएगा, जिससे आप सबमिट करके कर सकते हो पूरे को। इंग्लिश में आपको 500 वर्ड टाइप करने होंगे 10 मिनट में, मतलब 1 मिनट में आपके 50 वर्ड की स्पीड होनी चाहिए। हिंदी में 400 वर्ड टाइप करने होंगे 1 मिनट में, 400 की स्पीड होनी चाहिए। आप एफिशिएंसी होगी 25-25 नंबर होगी, वो आप पूरे के पूरे ला सकते हो, उसमें 1 नंबर भी नहीं कटेगा किसी का भी, चाहे आपको टाइपिंग आए या ना आए। तो टाइपिंग के लिए ये करो कि आप अभी से टाइपिंग स्टार्ट कर दो, रिजल्ट का वेट मत करो। अगर आपके 110 या 112-15 से अगर आपने ऊपर एग्ज़ाम में क्वेश्चन करके आए हो, आप जनरल ओबीसी से हो, तो आप अभी से टाइपिंग स्टार्ट कर दो। तो ये थी टाइपिंग के बारे में। और टाइपिंग के बारे में ये बता सकते हैं कि पिछली बार जब 2018 का एग्ज़ाम था 9th मंथ में, तो 10th मंथ में सिर्फ 1 महीने के भीतर भीतर रिजल्ट निकाल के टाइपिंग करवा ली। टाइपिंग के लिए 3 गुना अभ्यर्थियों को पास किया जाएगा। जैसे इस बार 925 से 927 वैकेंसी हैं, तो 927 के 3 गुना, जैसे 2800 के लगभग लोगों को पास किया जाएगा। और लगभग 70,000 ने एग्ज़ाम दिया, तो 70,000 में आपको 2800 में आना होगा, उसके बाद में आपको टाइपिंग की ली जाएगी। टाइपिंग में आपको पास होना ज़रूरी है, ये है। और टाइपिंग के बाद सीधे आपके 1.5 गुना में पास किया जाएगा, उन 1.5 गुना का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर उसके बाद में आपको ज्वाइनिंग मिलेगी। 3 प्रोसेस से गुजरना होगा। तो टाइपिंग के लिए बहुत कम टाइम मिलेगा। पिछली बार तो 17 से 18 दिन दिए थे, और इस बार उम्मीद है कि 1 से 1.5 महीना मिलेगा। लेकिन एफिशिएंसी तो आप 5-7 दिन में सीख लोगे। टाइपिंग स्पीड लाने के लिए आपको बहुत टाइम गुजारना होगा, तो अभी से स्टार्ट कर दो। अभी ज़्यादा महीना नहीं है, उम्मीद है कि जनवरी लास्ट तक आपकी टाइपिंग हो जाएगी। जनवरी फर्स्ट वीक में रिजल्ट आ जाएगा, तो जल्दी कीजिए टाइपिंग। और वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो। थैंक यू।